नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदा टिप्स इन हिंदी में आपका स्वागत है। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ सर्दी, खांसी, बलगम, कब्ज़ जो जम जाता है छाती में और काफ़ी खांसी आती है, बहुत खांसी होती है। छोटे बच्चों को बहुत जल्दी सर्दी हो जाती है आजकल सर्दी के मौसम में। तो छोटे बच्चों के लिए क्या कीजिए, अदरक हमारे घर में आसानी से मिल जाता है, किचन में हर कोई यूज़ करता है। तो इस अदरक को कूट लीजिए, कूट के थोड़ा सा और कपड़े में, सूती कपड़े में रख के, कॉटन कपड़े में इसको छान लीजिए। दबाएं, जब इसको निचोड़ेंगे तो इसमें से रस निकलेगा। जो वो रस निकलेगा 1 चम्मच वो लीजिए और शहद मिला लीजिए 8 से 10 बूंद उसके अंदर और मिक्स कर लीजिए अच्छे से। और छोटे बच्चे हैं 1-2 साल के तो उंगली से चटा दीजिए, और बड़े बच्चे हैं 5-6-7 साल के तो उनको चम्मच से पिला दीजिए। दोनों चीज़ मिक्स करके आधे से 1 चम्मच दिन में 3-4 बार सुबह, दोपहर, शाम को पिला सकते हैं ये छोटे बच्चों को, और बड़े भी इसको पी सकते हैं। तो ये जो बलगम कब्ज़ जो हमारी छाती में जमा होता है उसको बिल्कुल धीरे धीरे काट देगा। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है, कोई नुकसान नहीं करता। अंग्रेज़ी दवाई भी साइड इफ़ेक्ट होता है काफ़ी। तो इसको आजमाइए, छोटे हैं बड़े बच्चे उनको पिलाइए दिन में 3 से 4 बार। जब तक पिलाइए राहत नहीं मिलता, धीरे धीरे बहुत ही गुणकारी, लाभकारी है। सारे कफ को, बलगम को काट देगा और बहुत आराम मिलेगा। तो आप इसको ज़रूर आजमाइए। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।